اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹوڈے وی آر ہیئر ٹو ہیو دی لیکچر نیکسٹ لیکچر نیو لیکچر فرام چیپٹر نمبر 8 آف کیمسٹری فرسٹ ایئر سلیبس بیٹا پچھلا جو لیکچر ہم نے ختم کیا تھا اس میں ہم نے کیمیکل کائنیٹکس والے چیپٹر میں جو جو چیزیں کی تھیں آخری ٹاپک ہمارا تھا وہ تھا ٹائپس آف کیمیکل ریئیکشنس بیسڈ آن ریئیکشن ویلوسٹی اور اس میں ہم نے تین طرح کے ریئیکشنس پڑھے تھے ایک سلو ریئیکشنس دوسرے فاسٹ ریئیکشنس اور تیسرے ماڈریٹ ریئیکشنس آج آگے کنٹینیو کرتے ہیں اسی چیپٹر کو اور اسی کنٹینیویشن میں آپ کو آج میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ بھائی کوئی بھی کیمیکل ریئیکشن اگر فاسٹ ہے تو کیوں ہے اگر سلو ہے تو کیوں ہے بیٹا ریئیکشنس کی ویلوسٹی یا ریئیکشن کا ریٹ یا ریئیکشن کا سلو یا فاسٹ ہونا ڈپینڈ کرتا ہے ریئیکشن کی ایکٹیویشن انرجی پہ تو ہم ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ بھائی کیوں کوئی بھی ریئیکشن فاسٹ یا سلو چلتا ہے اس کے پیچھے جو کنسیپٹ ہے وہ ہے ایکٹیویشن انرجی کا کنسیپٹ اب ایکٹیویشن انرجی ہے کیا ایکٹیویشن انرجی توانائی کی وہ کم سے کم اضافی مقدار ہے جو کہ آپ ریئیکٹنگ پارٹیکلس کو ریئیکٹنٹس کو سپلائی کرتے ہو ان دا فارم آف ہیٹ ٹیمپریچر اور نتیجے میں وہ ریئیکٹنگ پارٹیکلز آپس میں کولائیڈ کرتے ہیں ان کے مالیکیولس میں کولیجنس ہوتے ہیں اور وہ کولیجنس جب میکزیمم فریکوینسی پہ پہنچتے ہیں زیادہ سے زیادہ افیکٹو بن جاتے ہیں تو ریئیکٹنگ پارٹیکلز کنورٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں پروڈکٹس میں اور ریئیکشن آپ کا کمپلیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے تو ایکچولی یہ ہوتا یہ ہے کہ جب کبھی بھی دو یا دو سے زیادہ چیزیں آپس میں ملائی جاتی ہیں جن کو ہم ریئیکٹنٹس کہتے ہیں تو ہر ریئیکٹنٹ کی اپنی ایک مخصوص ایوریج انٹرنل انرجی ہوتی ہے اور ایک انرجی آپ اور ہم بطور ٹیمپریچر بطور ہیٹ ریئیکشن کو سپلائی کرتے ہیں فرام آؤٹ سائڈ سورسز سراؤنڈنگ سے اب جو ایوریج انٹرنل انرجی ریئیکٹنگ پارٹیکلز میں ہے اور جو انرجی ہم ان دا فارم آف ہیٹ یا ٹیمپریچر سپلائی کر رہے ہیں وہ دونوں انرجیز آپس میں ملتی ہیں اور ریئیکشن کی انرجی کو ایک خاص لیول تک لے جاتی ہے جس کو کہتے ہیں تھریش ہولڈ انرجی یاد رکھیے گا جب ریئیکٹنٹس کی ایوریج انٹرنل انرجی اور ہماری طرف سے دی گئی ایکٹیویشن انرجی ان دا فارم آف ہیٹ دونوں آپس میں ملتی ہیں تو ریئیکشن کی انرجی ایک خاص لیول پہ پہنچتی ہے جس کو کہتے ہیں تھریش ہولڈ انرجی اور جب ریئیکشن کی انرجی تھریش ہولڈ لیول پہ پہنچتی ہے تو ریئیکشن کمپلیٹ ہوتا ہے ریئیکٹنٹ کنورٹ ہو جاتے ہیں پروڈکٹس میں تو بیٹا جی میتھمیٹیکل فارم میں اگر آپ کا ہوگی تو ریئیکٹنٹس جن کی ایوریج انٹرنل انرجی ہوتی ہے کم ہو یا زیادہ ہو ہر ریئیکٹنٹ میں اپنی ایک مخصوص ایوریج انٹرنل انرجی ہے آپ ایکٹیویشن انرجی ان دا فارم آف ہیٹ ریئیکٹنٹس کو دیتے ہو یہ دونوں انرجیز آپس میں ملتی ہیں انرجی اس لیول پہ پہنچتی ہے تو ریئیکٹنٹس آپ کے کنورٹ ہو جاتے ہیں پروڈکٹس میں سو میں نے سمپل ڈیفینیشن لکھی ہے کہ توانائی کی وہ کم سے کم اضافی مقدار جو کہ ریئیکٹنگ مالیکیولس کو سپلائی کی جائے تاکہ ان ریئیکٹنٹس کو آپ کنورٹ کرا سکو پروڈکٹس میں اور ریئیکشن مکمل ہو جائے اس انرجی کو آپ کہتے ہو ایکٹیویشن انرجی یا انرجی آف ایکٹیویشن سمبولائز بائی ای اسٹینڈس فار انرجی اینڈ اے اسٹینڈس فار ایکٹیویشن بیٹا میجرنگ یونٹ آف ایکٹیویشن انرجی از کلو جول پر مول کوئی بھی کیمیکل ریئیکشن جب ہوتا ہے یعنی ریئیکٹنٹس کو آپس میں ملاتے ہو تو ریئیکٹنٹس کے مالیکیولز آپس میں کولائیڈ کرنا شروع کرتے ہیں ان کے درمیان کولیجنز شروع ہو جاتے ہیں مگر یاد رکھیے گا کہ ہر کولیجن ریئیکٹنگ پارٹیکلز کا اتنا افیکٹو نہیں ہوتا کہ وہ پروڈکٹ بنا سکے لہٰذا ریئیکٹنٹس کے کولیجنز کو زیادہ افیکٹو بنانے کے لیے ہمیں ایک اضافی مقدار انرجی کی دینی پڑتی ہے جس کو ہم ایکٹیویشن انرجی کہتے ہیں وہ ایکٹیویشن انرجی ریئیکٹنٹس کی آلریڈی پریزنٹ جو نیچرلی پریزنٹ ایوریج انٹرنل انرجی ہے اس سے ملتی ہے اور ریئیکشن کو ایک خاص مقام پہ انرجی کو لے کے جاتی ہے جس کو تھریش ہولڈ انرجی کہتے ہیں تھریش ہولڈ انرجی پہ جب انرجی پہنچتی ہے تو ریئیکٹنگ پارٹیکلس کے کولیجن افیکٹو ہو جاتے ہیں اور ریئیکٹنٹس کنورٹ ہو جاتے ہیں پروڈکٹس میں سو یاد رکھیے گا اونلی دوز کولیجنز آف دی ریئیکٹنگ مالیکیولز آر افیکٹو in which they possess a minimum amount of energy called threshold energy یعنی جب انرجی ریئیکشن کی تھریش ہولڈ لیول پہ پہنچتی ہے تو ریئیکٹنٹس کے کولیجنس اتنے افیکٹو ہو جاتے ہیں کہ وہ پروڈکٹ بنانا شروع کر دیتے ہیں بیٹا ایکٹیویشن انرجی
और एवरेज इंटरनल एनर्जी मिलकर थ्रेशोल्ड एनर्जी लेवल पे पहुंचते और आपका रिएक्शन मुकम्मल हो जाता है। इस पे एमकेट में 2-3 बार सवाल भी आ चुका है कैलकुलेशन ऑफ एक्टिवेशन एनर्जी के हवाले से। तो मैंने भी एक एग्जांपल आपकी किताब से ही आपके सामने ये सॉल्व की हुई है। इस सवाल को थोड़ा सा देखिएगा, ये पेज नंबर 233 पे एग्जांपल 5 है आपकी बुक में से। एक जनरल रिएक्शन बता रहा है कि भाई रिएक्टेंट ए कन्वर्ट हो रहा है प्रोडक्ट बी में। रिएक्शन की थ्रेशोल्ड एनर्जी आपको दी गई है 31 किलो जूल पर मोल। एवरेज इंटरनल एनर्जी ए की आपको बता रहा है 12 किलो जूल पर मोल और आपसे रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी मांग रहा है। गिवन में आपके पास थ्रेशोल्ड एनर्जी है, आपके पास ए की एवरेज इंटरनल एनर्जी भी है, आप एक्टिवेशन एनर्जी मालूम कर रहे हो। फार्मूला जो हमने वहाँ पे पढ़ा वही मैंने यहाँ पे लिखा कि भाई एवरेज इंटरनल एनर्जी प्लस एक्टिवेशन एनर्जी इक्वल्स टू थ्रेशोल्ड एनर्जी। इसका मतलब ये हुआ कि एक्टिवेशन एनर्जी मालूम करनी है तो एवरेज इंटरनल एनर्जी आके थ्रेशोल्ड एनर्जी में से माइनस हो जाएगी। 31 किलो जूल में से 12 किलो जूल आपने माइनस किया तो एक्टिवेशन एनर्जी इस रिएक्शन की आपको मिली 19 किलो जूल्स पर मोल। तो बेटा जी, जिस रिएक्शन में रिएक्टेंट्स के पास एवरेज इंटरनल एनर्जी निस्बतन कम होगी, उस रिएक्शन को मुकम्मल करने के लिए आपको एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी, हीट ज़्यादा देनी पड़ेगी, और ज़्यादा हीट देने के लिए टाइम ज़्यादा लगेगा। तो याद रखिएगा बेटा, रिएक्शन निस्बतन स्लो चलेगा, यानी स्लो रिएक्शंस की एक्टिवेशन एनर्जी हाई होती है। क्यों? क्योंकि स्लो रिएक्शंस में रिएक्टेंट्स के पास अपनी एवरेज इंटरनल एनर्जी लो होती है। उनको आप थ्रेशोल्ड एनर्जी तक ले जाने के लिए, एवरेज इंटरनल एनर्जी को थ्रेशोल्ड एनर्जी तक ले जाने के लिए एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा सप्लाई करते हो। ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी देने में वक्त ज़्यादा लगता है, लिहाजा रिएक्शन स्लो काम करता है, स्लो रेट से चलता है। मगर दूसरी जानिब, अगर रिएक्टेंट्स के पास अपनी एवरेज इंटरनल एनर्जी हाई है तो ऐसे रिएक्शन को मुकम्मल करना निस्बतन आसान हो जाता है, जल्दी हो जाता है, क्योंकि हाई एवरेज इंटरनल एनर्जी में थोड़ी सी एक्टिवेशन एनर्जी मिलेगी तो एनर्जी थ्रेशोल्ड लेवल तक पहुंच जाएगी और आपका रिएक्शन मुकम्मल हो जाएगा। तो याद रखना बेटा, कोई भी रिएक्शन स्लो है तो इसलिए है कि उसकी एक्टिवेशन एनर्जी हाई देनी पड़ती है, और कोई भी रिएक्शन अगर फास्ट है तो क्यों है? क्योंकि उसको एक्टिवेशन एनर्जी की ज़रूरत कम पड़ती है। तो जिन रिएक्शंस में एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी वो रिएक्शन स्लो, जिन रिएक्शंस में एक्टिवेशन एनर्जी कम देनी पड़ेगी वो रिएक्शंस फास्ट होते हैं। तो ये आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए कि कोई भी रिएक्शन फास्ट है ड्यू टू हैविंग लो एक्टिवेशन एनर्जी, और कोई भी रिएक्शन अगर स्लो है तो उसके पास एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा होनी चाहिए, तब वो स्लो रेट से चलेगा। तो ये आपका एक्टिवेशन एनर्जी का टॉपिक और एक्टिवेशन एनर्जी का कंसेप्ट। इंशाल्लाह फिर अभी थोड़ी देर में इससे आगे हम बात करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, नाउ अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ चैप्टर नंबर 8 व्हिच इज फैक्टर्स अफेक्टिंग रिएक्शन रेट्स। यानी वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं बेटा जो कि किसी भी रिएक्शन को स्लो चलते हुए फास्ट बनाएं, या किसी फास्ट रिएक्शन को स्लो करने में काम आए, रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट करें। ओवरऑल कुल मिला के 6 फैक्टर्स हैं जिन पे हम बात करेंगे जो कि रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहला फैक्टर है बेटा कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स। लॉ ऑफ मास एक्शन हम पढ़ चुके हैं चैप्टर नंबर 6 में, और उसमें हमें पता चला कि भाई किसी भी रिएक्शन का रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उस रिएक्शन में मौजूद कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स के साथ। यानी कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स बढ़ाते चले जाओगे, रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट होता चला जाएगा। कंसंट्रेशन रिएक्टेंट्स की घटाओगे तो रेट ऑफ रिएक्शन घटेगा। सो रेट ऑफ रिएक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट के साथ। सेकेंड फैक्टर बेटा नेचर ऑफ रिएक्टेंट्स। बेटा जी, हर रिएक्टेंट के पास अपनी एक मखसूस एवरेज इंटरनल एनर्जी होती है जो कि फिर एक्टिवेशन एनर्जी के साथ मिलके रिएक्शन को मुकम्मल करती है और थ्रेशोल्ड एनर्जी तक पहुंचाती है। सो एक ही रिएक्शन अगर दो मुख्तलिफ चीज़ों के साथ कराया जाए, एक रिएक्टेंट में एवरेज इंटरनल एनर्जी कम, दूसरे में ज़्यादा, तो जिसमें एवरेज इंटरनल एनर्जी कम उसको एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा चाहिए होगी, रिएक्शन स्लो चलेगा। जिस रिएक्टेंट में अपनी एवरेज इंटरनल एनर्जी ज़्यादा होगी उसको एक्टिवेशन एनर्जी कम चाहिएगी तो रिएक्शन फास्ट करेगा। मैं आपको मिसाल दे दूँ कि भाई सोडियम को पानी में डालो और कैल्शियम को पानी में डालो,
दोनों का रिएक्शन सेम होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनेगी जब सोडियम पानी में डालोगे, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनेगी जब कैल्शियम को पानी में डालोगे, मगर निस्बतन सोडियम का रिएक्शन पानी के साथ तेज़ है, कैल्शियम का उतना तेज़ नहीं है जितना सोडियम का है। रीज़न आपको बिल्कुल सिंपल बता दूं कि सोडियम का ताल्लुक पहले ग्रुप से पीरियाडिक टेबल के, कैल्शियम का ताल्लुक सेकंड ग्रुप से पीरियाडिक टेबल के। सोडियम के पास अपने वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन, कैल्शियम के पास अपने वैलेंस शेल में दो इलेक्ट्रॉन, सोडियम एक इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा, कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा। जाहिर है एक इलेक्ट्रॉन जल्दी लूज़ होगा, दो दिन निस्बतन देर से लूज़ होंगे, लिहाजा सोडियम रिएक्ट्स एट अ फास्टर रेट एज़ कम्पेयर टू कैल्शियम विथ वाटर। रिएक्शन सेम है, दोनों को पानी में डाला, दोनों ने अपने अपने हाइड्रोक्साइड बनाया और हाइड्रोजन गैस, और सोडियम ने रिएक्शन निस्बतन तेज़ किया, कैल्शियम ने वही रिएक्शन निस्बतन स्लो किया, तो ये नेचर ऑफ रिएक्टेंट भी रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट करते हैं। डिफरेंट रिएक्टेंट्स रिएक्ट एट अ डिफरेंट रेट फॉर द सेम केमिकल रिएक्शन। बेटा तीसरा फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट, टेम्परेचर। और याद रखना कि रिएक्शन का टेम्परेचर रिएक्शन के रेट को डायरेक्टली अफेक्ट करता है। एट हाई टेम्परेचर रेट ऑफ द रिएक्शन बिकम्स हाई, एट लो टेम्परेचर रेट ऑफ द रिएक्शन बिकम्स लो। आम तौर पे किसी भी केमिकल रिएक्शन को आप 10 केल्विन टेम्परेचर बढ़ा के दो तो उसका रेट ऑफ रिएक्शन तकरीबन डबल हो जाता है पहले के मुकाबले में। सो द रेट ऑफ अ केमिकल रिएक्शन almost becomes double for every 10 Kelvin rise in temperature. बेटा इसका एक दिलचस्प पहलू, टेम्परेचर का एक दिलचस्प पहलू आपको फूड की डिकम्पोजिशन में नज़र आएगा। आपकी किताब में भी ये चीज़ लिखी है कि भाई फूड डिकम्पोजेज एट अ हायर रेट एट हाई टेम्परेचर एंड वाइस वर्सा। मिसाल के तौर पर आप गर्मियों में, सख्त गर्मियों में कोई भी खाने पीने की चीज़ अगर फ्रीज ना करो, फ्रिज में ना डालो, तो रूम टेम्परेचर गर्मियों के दिनों में इतना ज़्यादा होता है एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर कि वो चीज़ फ्रिज के बग़ैर रखोगे 2-4-5 घंटों में ख़राब हो जाती है सख्त गर्मी के मौसम में। मगर वही खाने पीने की चीज़ आप रूम टेम्परेचर से हटा के फ्रिज में डाल दो तो फ्रिज में वो चीज़ आपकी 2-4-5 दिनों तक फ्रेश रहेगी। अब फ्रिज में क्या हुआ, टेम्परेचर कम हो गया, टेम्परेचर कम हो गया तो रेट ऑफ डिकम्पोजिशन स्लो हो गया खाने का, आपका खाना फ्रिज के कंपार्टमेंट में निस्बतन 2-5-4-8 दिन फ्रेश रहा। अब आपको पता होना चाहिए कि बेटा फ्रिज का जो कंपार्टमेंट है, रेफ्रिजरेटर जिसको आप कहते हो, मैं फ्रीज़र बॉक्स की बात नहीं कर रहा हूँ ऊपर जहाँ बर्फ़ जमाते हो, नीचे वाले कंपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ जहाँ पानी वगैरह ठंडा करते हो, उसका टेम्परेचर जो मेंटेन हुआ हुआ है वो हुआ हुआ है 2-5 डिग्री सेंटीग्रेड तक। अब आपका रूम टेम्परेचर बाहर 40-42 डिग्री, आपने फ्रिज में डाला तो 5 डिग्री तक आ गया टेम्परेचर, टेम्परेचर घटा, रेट ऑफ डिकम्पोजिशन घटा, खाना आपका ताज़ा रहा। यही खाना आपने रेफ्रिजरेटर बॉक्स से निकाल के ऊपर फ्रीज़र बॉक्स में मुंतकिल कर दिया तो फ्रीज़र बॉक्स में आपका टेम्परेचर, वही टेम्परेचर आपका -2 to -5 degree तक मेंटेन हुआ हुआ है फ्रीज़र बॉक्स में। तो अब वही खाना जो कि फ्रिज में रेफ्रिजरेटर में 2-5 दिन ताज़ा रहेगा, हफ्तों तक आपके फ्रीज़र बॉक्स में वही खाना ताज़ा रहेगा, आप उसको हफ्तों के बाद भी इस्तेमाल करोगे ख़राब नहीं हुआ होगा। मगर बेटा जी वही खाने की चीज़ अगर आप फ्रिज के फ्रीज़र बॉक्स से निकाल के डीप फ्रीज़र में रख दो तो डीप फ्रीज़र में टेम्परेचर और कम मेंटेन हुआ हुआ था, -18 degree पे। -18 degree इज़ अ वेरी वेरी लो टेम्परेचर। वही खाना जो रूम टेम्परेचर पे 2-3 घंटों में ख़राब हो गया, उसमें खटास भी आ गई, बू भी आना शुरू हो गई, फ्रिज में रखने से 2-4 दिन तक ताज़ा रहा, फ्रीज़र बॉक्स में फ्रिज के मुंतकिल किया तो 2-4 हफ्ते ताज़ा रहा, फ्रीज़र बॉक्स से हटा के आप अपना डीप फ्रीज़र में रखोगे जहाँ टेम्परेचर -18 degree है तो वही खाना आपका महीनों तक ताज़ा रहता है। आपने अक्सर देखा होगा जो कि सुपरमार्केट्स होती हैं, सुपरमार्केट्स में जो बड़े बड़े डीप फ्रीज़र होते हैं उनमें खाने पीने की चीज़ें आपकी हफ्तों तक महीनों तक ताज़ी पड़ी रहती हैं, उनको ख़राब नहीं होती वो हो।
तो ये फूड का जो डिकम्पोजिशन रेट है, जैसे जैसे जूं जूं टेम्परेचर आपने कम किया, वैसे वैसे रेट ऑफ डिकम्पोजिशन फूड का स्लो होता चला गया। तो टेम्परेचर के साथ बेटा आपका रिएक्शन रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, हाई टेम्परेचर पे रेट ऑफ रिएक्शन हाई या फास्ट, लो टेम्परेचर पे रेट ऑफ रिएक्शन स्लो। चौथा फैक्टर बेटा जी, सरफेस एरिया ऑफ रिएक्टेंट्स। याद रखिएगा कि सरफेस एरिया ऑफ रिएक्टेंट के साथ भी रेट ऑफ रिएक्शन का रिलेशनशिप डायरेक्ट। जितना सरफेस एरिया रिएक्टेंट्स का बढ़ेगा उतना रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट, जितना सरफेस एरिया घटेगा उतना रेट ऑफ रिएक्शन स्लो। अब इसका एक मिसाल, सिंपल सी मिसाल दे दें कि भाई आप एक मार्बल का पीस ले लो, मार्बल जो आप ज़मीन पे फ्लोरिंग के तौर पे भी इस्तेमाल करते हो, दीवारों पे भी हम लोग लगवाते हैं, एक मार्बल का पीस ले लो और वो साबित मार्बल का पीस आप HCl में डाल दो, हाइड्रोक्लोरिक एसिड में। हाइड्रोक्लोरिक एसिड इज़ द स्ट्रॉन्गेस्ट अमंग ऑल दी एसिड्स। होगा क्या, आहिस्ता आहिस्ता वो एसिड मार्बल को गलाना शुरू करेगा और मार्बल उसके साथ रिएक्ट करेगा। बेटा केमिकली मार्बल इज कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। तो जब मार्बल साबित हालत में आपने लिया और तेजाब में डाल दिया HCl में, रिएक्शन आपका कुछ इस तरह से होगा कि भाई केमिकली मार्बल इज CaCO3, HCl में आप डालोगे ये आपका रिएक्शन होगा, कैल्शियम क्लोराइड बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा प्लस वाटर बनेगा। अब पीस ऑफ मार्बल सरफेस एरिया लो तो रिएक्शन निस्बतन इसका स्लो चलेगा HCl के साथ, मगर अगर आप इसी मार्बल पीस को तोड़ के इसका चूरा कर दो, पाउडर फॉर्म में ले आओ और फिर उसी HCl में डालो, तो पाउडर फॉर्म में बेटा रिलेटिवली जो पीस ऑफ मार्बल के मुकाबले में सरफेस एरिया पाउडर मार्बल का बढ़ जाएगा, रिएक्शन वही होगा CaCl2 प्लस CO2 प्लस H2, मगर कंपैरेटिवली साबित मार्बल के टुकड़े से पाउडर्ड मार्बल का जो रिएक्शन होगा HCl के साथ वो कंपैरेटिवली फास्टर रेट के साथ होगा, तेज़ होगा, और आपका वही प्रोडक्ट्स जो कि साबित मार्बल ने बना के दी, कुछ देर में बना के दी, कुछ स्लो रेट से बना के दी, ये आपका पाउडर्ड मार्बल क्योंकि ज़्यादा सरफेस एरिया ऑफर करेगा HCl को रिएक्ट करने के लिए, तो आपका रिएक्शन तेज़ होगा, चीज़ें वही बनेगी मगर रिएक्शन का रेट बढ़ जाएगा। तो सरफेस एरिया रिएक्टेंट्स का बढ़ाने से रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ता है, सरफेस एरिया घटाने से रेट ऑफ रिएक्शन घटता है। इसकी एक और मिसाल, पानी का एक गिलास भर के किसी कोने में कमरे में रख दो और वही पानी का गिलास फर्श पे उंडेल दो, गिलास में रखा हुआ पानी एक महीने के बाद भी देखोगे रखा हुआ होगा, वो पूरा का पूरा गिलास उड़ेगा नहीं, एवोपोरेट नहीं होगा, कुछ कम ज़रूर हुआ होगा वॉल्यूम मगर पड़ा होगा, रखा होगा, मगर जो गिलास आपने पानी का फर्श पे उंडेला वो आपका 2-4-5 घंटों में एवोपोरेट हो गया और फर्श सूख गया। अब पानी गिलास में भी था, उतना ही पानी फर्श पे भी गिराया, फर्श पे गिराया हुआ पानी सूख गया, एवोपोरेट हो गया, गिलास में रखा हुआ पानी रखा हुआ है एक महीने बाद भी, तो इसके पीछे भी जो लॉजिकल रीज़न है वो सरफेस एरिया है। गिलास में पानी का सरफेस एरिया कम था, रेट ऑफ एवोपोरेशन स्लो, फर्श पे उंडेल दिया, जितने भी एरिया में पानी स्प्रेड हुआ वो सारा का सारा सरफेस एरिया वाटर का हो गया और रेट ऑफ एवोपोरेशन फास्ट हो गया। तो सरफेस एरिया ऑफ रिएक्टेंट से रेट ऑफ रिएक्शन का रिलेशनशिप डायरेक्ट। बेटा नेक्स्ट फैक्टर आपका है कैटलिस्ट। कैटलिस्ट आप कहते हो ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस को जिनका इस्तेमाल करके आप किसी भी रिएक्शन का रेट स्लो चल रहा है तो उसको फास्ट करो, फास्ट चल रहा है तो उसको स्लो कर पाते हो, यानी रेट ऑफ रिएक्शन को आप अल्टर कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, बढ़ा भी सकते हो, घटा भी सकते हो। कैटलिस्ट खुद रिएक्शन में इस्तेमाल नहीं होंगे, प्रोडक्ट बनाने में काम में नहीं आएंगे, सिर्फ रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाएंगे या घटाएंगे बाय एडजस्टिंग द एक्टिवेशन एनर्जी ऑफ द रिएक्शंस। बेटा दो तरह के कैटलिस्ट होते हैं, पॉजिटिव कैटलिस्ट जिनको एक्टिवेटर्स भी कहते हैं, नेगेटिव कैटलिस्ट जिनको इनहिबिटर्स भी कहते हैं। पॉजिटिव कैटलिस्ट रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाते हैं बाय लोअरिंग द एक्टिवेशन एनर्जी ऑफ द रिएक्शन, रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी को कम करके रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ा देते हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमने ये बात की है कि भाई फास्ट रिएक्शंस की एक्टिवेशन एनर्जी कम होती है,
तो पॉजिटिव कैटलिस्ट क्या करेगा, रिएक्शन को फास्ट करने के लिए एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देगा। और अभी हमने बात की थी कि भाई स्लो रिएक्शन में एक्टिवेशन एनर्जी हाई होती है, तो नेगेटिव कैटलिस्ट क्या करेगा, एक्टिवेशन एनर्जी रिएक्शन की बढ़ा देगा, और बड़ी हुई एक्टिवेशन एनर्जी लाजमी वक्त ज़्यादा लेगी, तो रेट ऑफ रिएक्शन स्लो हो जाएगा। मैं आपको पॉजिटिव कैटलिस्ट या नेगेटिव कैटलिस्ट की मिसाल दे दूँ इनहिबिटर और एक्टिवेटर की, कि भाई आप हाइड्रोजन परऑक्साइड को तोड़ रहे हो, डिकम्पोज कर रहे हो, डिकम्पोजिशन के लिए मैंगनीज डाइऑक्साइड आप बतौर पॉजिटिव कैटलिस्ट इस्तेमाल करते हो, नतीजे में पानी बनता है, ऑक्सीजन गैस बनती है, तो रिएक्शन का रेट फास्ट करने में MnO2 काम में आता है, ये एक्टिवेटर का काम करता है। मगर वही हाइड्रोजन परऑक्साइड डिकम्पोज कराओगे इन दी प्रेजेंस ऑफ ग्लिसरीन, तो ग्लिसरीन बेटा यहाँ पे नेगेटिव कैटलिस्ट का काम कर रहा है, इनहिबिटर का काम कर रहा है, उसी रिएक्शन को प्रोडक्ट्स वही सेम बन रही हैं, मगर MnO2 ने जल्दी बना के दी फास्ट रेट के साथ, ग्लिसरीन ने देर से बनाई स्लो रेट के साथ, तो MnO2 फॉर द डिकम्पोजिशन ऑफ H2O2 आपका पॉजिटिव कैटलिस्ट है, ग्लिसरीन उसी रिएक्शन के लिए आपका नेगेटिव कैटलिस्ट है। बेटा जी एंजाइम्स आप बायोलॉजी में भी पढ़ते हो, आप इंटर की केमिस्ट्री में 10वें चैप्टर में भी पढ़ते हो कि भाई एंजाइम्स आर दोज केमिकल सब्सटेंसेस विच अल्टर विच कंट्रोल विच कैटलाइज ऑल द बायोकेमिकल चेंजेस टेकिंग प्लेस इन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स। इंसान हुआ, हैवान हुआ, प्लांट्स हुए, हमारी बॉडीज में जितनी भी बायोकेमिकल चेंजेस आ रही हैं दे आर बीइंग कैटलाइज बाय द एंजाइम्स। तो एंजाइम्स को आप बायोलॉजिकल कैटलिस्ट कहते हो या बायो कैटलिस्ट कहते हो, क्योंकि वो इंसानों में, हैवानों में, प्लांट्स में होने वाले केमिकल रिएक्शंस को कैटलाइज करते हैं। सो एंजाइम्स आर दी बायोलॉजिकल कैटलिस्ट। एक और टर्म इस्तेमाल होता है ऑटो कैटलिस्ट। ऑटो मीन सेल्फ, खुद ब खुद। तो कभी कभार बेटा किसी भी रिएक्शन में ऐसे हालात भी पैदा हो जाते हैं कि आप बज़ाहिर रिएक्शन को कैटलाइज करने के लिए कोई ख़ास कैटलिस्ट इस्तेमाल नहीं कर रहे होते, आपने सिंपली इन द एब्सेंस ऑफ कैटलिस्ट रिएक्शन शुरू किया हुआ होता है, रिएक्टेंट आपस में रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाना शुरू करते हैं। जैसे ही प्रोडक्ट बनना शुरू होता है तो वन ऑफ द प्रोडक्ट्स फॉर्म, प्रोडक्ट्स में से कोई एक चीज़ उसी रिएक्शन को बतौर कैटलिस्ट कंट्रोल करना शुरू कर दे, कैटलाइज करना शुरू कर दे, ऐसे कैटलिस्ट कहलाते हैं ऑटो कैटलिस्ट। यानी रिएक्शन अपना कैटलिस्ट खुद पैदा कर रहा है, रिएक्शन में कोई ख़ास कैटलिस्ट आपने नहीं डाला, आपने विदाउट कैटलिस्ट रिएक्शन शुरू किया, मगर जैसे ही रिएक्शन शुरू हुआ, प्रोडक्ट बनना शुरू हुए, प्रोडक्ट में से कोई एक चीज़ रिएक्शन को कैटलाइज करना शुरू कर दे, तो इन हालात में वो कैटलिस्ट कहलाता है ऑटो कैटलिस्ट। बेटा आपकी किताब में एक टेबल बना हुआ है जो कि मुख्तलिफ़ रिएक्शंस को कैटलाइज करने के लिए कुछ कैटलिस्ट की लिस्ट दी हुई है, वो टेबल मैं भी बनाऊंगा, आपके सामने लिखूंगा, वो टेबल याद करना है, उसमें से MCQs आते हैं, तो वो टेबल देखिएगा ध्यान से, उसको आप याद कीजिएगा MCQs पॉइंट ऑफ व्यू से। बेटा ये टेबल, ये चार्ट जिसमें मुख्तलिफ रिएक्शंस को कैटलाइज करने वाले पॉजिटिव या नेगेटिव कैटलिस्ट मैं यहाँ पे लिखा हूँ, ये पेज नंबर 240 पे आपकी बुक में भी दिया हुआ है मुख्तलिफ रिएक्शन, और यहाँ से MCQs काफ़ी बार आ भी चुके हैं। मुख्तलिफ केमिकल रिएक्शंस के लिए मुख्तलिफ कैटलिस्ट बतौर पॉजिटिव या नेगेटिव कैटलिस्ट इस्तेमाल होते हैं। मिसाल के तौर पर अमोनिया की तैयारी हैबर्स प्रोसेस के साथ जब आप करते हो तो आप पाउडर्ड आयरन को इस्तेमाल करते हो बतौर पॉजिटिव कैटलिस्ट इन द प्रेजेंस ऑफ स्मॉल अमाउंट ऑफ Al2O3 और K2O। मेन कैटलिस्ट आपका पाउडर्ड आयरन होता है जो कि पॉजिटिव कैटलिस्ट के तौर पे बिहेव करता है। इसी तरीके से जब आप सल्फ्यूरिक एसिड बना रहे होते हो तो सल्फर डाइऑक्साइड को ऑक्सीडाइज करा के सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाते हैं, तो वैनेडियम पेंटाऑक्साइड को बतौर पॉजिटिव कैटलिस्ट इस्तेमाल करते हैं, या फिर दूसरा ऑप्शन है कि प्लाटिनम को आप पाउडर्ड फॉर्म में इस्तेमाल करो। इन दोनों का रोल इस रिएक्शन में पॉजिटिव कैटलिस्ट का रोल। लाफिंग गैस नाइट्रस ऑक्साइड ये आ चुका है पिछले 2-3 साल में, ये आ चुका है, मुझे साल एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, 2017 था या 18 था, बहरहाल ये सवाल आ चुका है। लाफिंग गैस नाइट्रस ऑक्साइड डिकम्पोज होके नाइट्रोजन और ऑक्सीजन गैसेस बनाती है, तो क्लोरीन आप इस्तेमाल करते हो गैस थोड़ी सी मामूली सी मिकदार में इस रिएक्शन को कैटलाइज करने के लिए, और क्लोरीन का काम भी यहाँ पर पॉजिटिव कैटलिस्ट का।
बेटा हाइड्रोजन परऑक्साइड, अभी कैटलिस्ट पढ़ाते हुए मैंने आपको बताया कि हाइड्रोजन परऑक्साइड को डिकम्पोज करा के आप पानी और ऑक्सीजन बनाओ, मैंगनीज डाइऑक्साइड इस रिएक्शन में इस्तेमाल होगा तो पॉजिटिव कैटलिस्ट का काम करेगा, ग्लिसरीन यहाँ पे इस्तेमाल होगा तो नेगेटिव कैटलिस्ट का काम करेगा। इसी तरीके से क्लोरोफॉर्म की ऑक्सीडेशन कराओ, फॉस्जीन बनाओ, एक पॉइजनस गैस है, क्लोरोफॉर्म CHCl3 ऑक्सीडाइज होगा इन द प्रेजेंस ऑफ हाफ मोल ऑफ ऑक्सीजन गैस, आपको फॉस्जीन मिलेगी प्लस HCl मिलेगा। इस रिएक्शन में इथाइल अल्कोहल C2H5OH का सोल्यूशन आप बनाओगे 2%, जो कि नेगेटिव कैटलिस्ट या इनहिबिटर का काम करेगा। तो इस टेबल को याद कर लीजिएगा, यहाँ से MCQs आ भी चुके हैं और आने का इम्कान भी बहुत ज़्यादा होता है। ये टेबल आपका पेज नंबर 240 पे किताब में बना हुआ है। बेटा नेक्स्ट जो छठा और आखिरी फैक्टर है रेट ऑफ रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए, वो है लाइट रेडिएशंस। और जब हम लाइट रेडिएशंस कहते हैं तो हमारा इशारा सनलाइट की जानिब है, सूरज की रोशनी, अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस। तो बहुत सारे ऐसे केमिकल रिएक्शंस हैं जिनको चलाने के लिए सूरज की रोशनी लाजमी चाहिए, अल्ट्रावायलेट रेज लाजमी चाहिए, सनलाइट लाजमी चाहिए। सनलाइट होगी तो रिएक्शन काम करेंगे, सनलाइट नहीं होगी तो रिएक्शन काम नहीं करेंगे। ऐसे तमाम के तमाम रिएक्शन जो कि सनलाइट की प्रेजेंस में काम करें, दे आर सिंपली कॉल्ड फोटोकेमिकल रिएक्शंस। फोटो मीन्स लाइट। बेहतरीन मिसाल प्लांट्स में आपका फोटोकेमिकल रिएक्शन जो है वो फोटोसिंथेसिस की सूरत में हो रहा है। इसी तरीके से आप सातवां चैप्टर एंटर का पढ़ो, मीथेन का जो हैलोजिनेशन रिएक्शन था, चार मराइल में मुकम्मल होता, मिथाइल क्लोराइड, डाइक्लोरोमीथेन, क्लोरोफॉर्म, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये चारों के चारों स्टेप भी आपके सनलाइट की प्रेजेंस में होते। सनलाइट निकाल दो, ना हो सनलाइट तो रिएक्शन काम ही ना करे। इसी तरह से हाइड्रोजन क्लोरीन डार्क में मिलेंगे इन द एब्सेंस ऑफ सनलाइट। कितना भी रिएक्शन को चलाने की कोशिश करोगे, सनलाइट नहीं होगी, रिएक्शन नहीं होगा, मगर जैसे ही आपने सनलाइट प्रोवाइड की आपको HCl बन के मिला। तो फोटोकेमिकल रिएक्शंस का दारोमदार रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन पे नहीं होता, बल्कि सनलाइट उन रिएक्शंस को कैटालाइज करने के लिए चाहिए होती है। सनलाइट है रिएक्शन काम करेगा, सनलाइट नहीं है तो रिएक्शन काम नहीं करेगा। लिहाजा बेटा फोटोकेमिकल रिएक्शंस को आप जीरो ऑर्डर रिएक्शंस कहते हो, क्योंकि इनका दारोमदार कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स पर नहीं है। कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट कितनी भी बढ़ा लो मगर आपका रिएक्शन काम नहीं करेगा उस वक्त तक जब तक कि सनलाइट आप नहीं दे रहे। तो ऑल फोटोकेमिकल रिएक्शंस आर दी जीरो ऑर्डर रिएक्शंस। अब यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन की बात हुई, जीरो ऑर्डर रिएक्शन। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, किसी भी केमिकल रिएक्शन की रेट इक्वेशन लिखो, रेट एक्सप्रेशन लिखो, उस रेट इक्वेशन या रेट एक्सप्रेशन में जो जो पावर आपने दिया हुआ है मोलर कंसंट्रेशंस के ऊपर रिएक्टेंट्स की, उनको आप सम अप कर दो तो वो आपका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। द सम, सम मीन्स जोड़ना है, किसको जोड़ना है, एक्सपोनेंट्स को जोड़ना है। किसके एक्सपोनेंट्स को, मोलर कंसंट्रेशंस ऑफ रिएक्टेंट्स के एक्सपोनेंट्स को। अब वो मोलर कंसंट्रेशंस किस सूरत में लिखी हैं, रेट एक्सप्रेशन या रेट इक्वेशन की सूरत में लिखी हैं, इसको आप कहते हो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। एक जनरल रिएक्शन मैंने लिखा है जिसमें ए के एम मोल, बी के एन मोल आपस में मिलाए तो सी और डी बना, लॉ ऑफ मास एक्शन अप्लाई करोगे तो रेट ऑफ रिएक्शन बराबर के इंटू ए पावर एम इंटू बी पावर एन। अब एम और एन जो भी नंबर हुआ इसको आप जोड़ोगे तो आपको ऑर्डर ऑफ रिएक्शन मिलेगा। ये सवाल भी मेरे ख्याल से लास्ट ईयर 2019 में आया था कि भाई इस रिएक्शन का ऑर्डर बताओ, दो मोल नाइट्रिक ऑक्साइड, एक मोल ऑक्सीजन आपस में मिले तो दो मोल नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बना, इस रिएक्शन का ऑर्डर आप बताओ। ऑर्डर आपने कैसे निकाला, आपने लॉ ऑफ मास एक्शन अप्लाई किया, आपने रेट इक्वेशन लिखी, एनओ का जो कोफिशिएंट था वो ऊपर आ गया इन द फॉर्म ऑफ एक्सपोनेंट, ऑक्सीजन का कोफिशिएंट 1 है तो 2+1, इस रिएक्शन का ऑर्डर जो हुआ वो 3 हुआ। यानी ऑर्डर ऑफ रिएक्शन की बुनियाद पे रिएक्शंस को आप जीरो ऑर्डर रिएक्शंस भी कहते हो, रिएक्शंस को आप फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस भी कहते हो, रिएक्शन आपके सेकंड ऑर्डर रिएक्शन भी बनते हैं और रिएक्शन आपका थर्ड ऑर्डर रिएक्शन भी होता है। सो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन इज सिंपली द सम ऑफ द एक्सपोनेंट्स ऑफ द मोलर कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स इन द रेट इक्वेशन और रेट एक्सप्रेशन। चैप्टर नंबर 8 बेटा जी आपका कंप्लीट हुआ। यहाँ पर मुकम्मल टॉपिक्स, मुकम्मल प्रॉब्लम्स के साथ मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किए। आज का ये लेक्चर आपका चैप्टर 8 के अख्तिताम पे मैं ख़त्म कर रहा हूँ। इंशाल्लाह बाकी जो आपका लेक्चर आपका चैप्टर नंबर 7 रहता है वो आपका अगले लेक्चर में इंशाल्लाह करेंगे। टिल देन अल्लाह हाफिज़।